खेल, अब खेल थोड़ा बहुत छोड़, रस्सी छोड़ दे। हाँ भाई भाई भाई, ऐसी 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 ऐसी। 4-5 गड्ढे हैं यहाँ पे। भाई रुक गया रुक गया रुक गया, गैप तो लंबी नहीं। छोड़, चल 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 चल, गिर जाएगा चल। रोक ले रोक ले, लंबी रस्सी करके आवा। अच्छा अच्छा, घसीट लेगा, झटका मत मारना जान। हाँ बस बस, रुक गया थोड़ी देर, रुक गया रुक गया रुक गया। उचका मत ही, गिरगुरा जाएगा बेटा, बड़ा बकरा है। आराम देख, गड्ढों में जा रहा, पकड़ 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 पकड़। देखो सेंटर साफ जगह पे खड़ा कर ले भाई। छोड़ दे, कान छोड़ दे भाई, रस्सी पकड़ के पकड़ा है। ले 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 ले। ले आ आ आ आ आ आ आ आ आ आ। क्या चाट रही है, खाले वहाँ पे क्या आएगा। ले ले, अच्छी मारना जैसा साला पीछे से साइड, साला जो देखने। हाँ, इस तो मार, आराम से आ रहा था, तेज नहीं थे। वाह वाह वाह, बहुत है। अरे क्या लगाया, हमारे चाटने में ही लगाए।